लोग के बागान में कौन सा फूल खिला हुआ है ये आप लोग जो भी जानते हैं कमेंट करके बताइए कि ये कौन सा फूल है। इसको खाया भी जाता है ना माँ, क्या बोलता है मैं यहाँ पे? खट्टा साग। यहाँ पे इसको खट्टा साग के नाम से जाना जाता है और हम लोग इसको बोलते हैं अमारी। तो आप लोग बताइए कि आप लोग की तरफ क्या क्या बोला जाता है इसको, जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए। मेरा बागान, यहाँ तुलसी का पौधा भी है, बहुत कुछ है। और वो रहा हम लोग का दुकान।